हाँ मेरे भाई, प्लम्बिंग का काम करने में हर किसी का हवा निकल जाता है। हम नया लड़कों की तरह सिर्फ पाइप जोड़ना नहीं सीखे हैं, हम तो बीमारी का जड़ तक जानना जानते हैं। लोग कहते हैं कंसील फिटिंग करके अंदर छुपा दो, हमने कहा टपक बीच से काटेंगे और आयरन दिखाएंगे। ओपन कंसील करके भी ऐसा फिनिशिंग लाएंगे कि देखने वाला देखते रह जाएंगे मेरे दोस्त। तो काम को छुपाए वो तो बस धंधा करता है, जो खुला आम ऐसा कलाकारी दिखाए उसको तो दुनिया का सबसे टैलेंटेड प्लम्बर कहते हैं।